तो गाइज़ आज हम आपके लिए ले आए हैं वर्लपूल का 274 लीटर सिंगल डोर फ्रिज। ये फ्रिज उन लोगों के लिए है जिनको फ्रीज़र का नीड थोड़ा कम है और फ्रिज सेक्शन का नीड ज़्यादा है। स्पेस आप देख सकते हो इस फ्रिज का। स्पेस मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है इस फ्रिज का। इसमें 1 2 3 4 5 इसमें आपको शेल्फ मिलेंगी इस फ्रिज के अंदर। बाकी इस फ्रिज में आपको कुछ अजीब सा लग रहा होगा 4-in-1 मोड्स। जी हाँ गाइज़, ये एक ऑटो डिफ्रॉस्ट फ्रिज है जिसके अंदर मैनुअल डिफ्रॉस्ट बटन नहीं आता। इसमें आपको 4 मोड्स मिल जाएंगे जिससे कि आप इसके टेम्परेचर को मेंटेन रख सकते हैं। साथ ही साथ जो अंदर का इन्होंने शेल्फ्स भी बनाए हैं वो भी बहुत ज़्यादा प्रीमियम लुक देते हैं देखने में। और ये आपका वेजिटेबल बास्केट है। तो जी हाँ गाइज़, ये था इस फ्रिज का ओवरऑल रिव्यू।